राधा कृष्णा कंप्यूटर नवादा में आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज हम लोग WPSC क्लर्कशिप टाइपिंग टेस्ट के फाइनल इंस्ट्रक्शन के जो नोटिफिकेशन आए हैं उसके आधार पर हम लोग वीडियो पर डिस्कस करेंगे और क्या क्या आपको तैयारी करनी चाहिए जिससे कि आपका ये जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है वो आपका क्रैक हो सके और आपका रिजल्ट बन सके। क्योंकि WPSC ने तो आज अपना क्लियर कर दिया कि नोटिफिकेशन में उन्होंने कि आपको क्या क्या चीज़ ज़रूरत है और उन्हें क्या क्या चीज़ की ज़रूरत है जिससे कि वो आपका टाइपिंग का रिजल्ट दे सके। उन्होंने तो बोला था कि एक डेमो लिंक भी देंगे, पर वो जो डेमो लिंक वो देने वाले हैं वो थोड़ा बहुत लेट होने जा रहा है, इसके लिए थोड़ा सा समय कम मिल पाएगा। पर अब हम लोग क्या है कि तैयारी करेंगे जो उन्होंने इंस्ट्रक्शन दिया है, इंस्ट्रक्शन के आधार पे हम लोग अपना टेस्ट को आगे बढ़ाएंगे और उसी हिसाब से टेस्ट को हम लोग कवर करेंगे। तो ये जो WPSC ने क्लियर कर दिया है कि आपको जो है वो 200 वर्ड देंगे, ठीक है। 200 वर्ड अलाउड होगा टाइपिंग टेस्ट के लिए इंग्लिश में और 100 वर्ड अलाउड होगा बंगाली टाइपिंग टेस्ट के लिए। 10 मिनट का आपको समय मिलेगा और इस दौरान ही आपको वो टेस्ट को कवर करने हैं। अगर आप 200 वर्ड को टच नहीं करते हैं तो आप डिस्क्वालीफाइड है इस एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। कैंडिडेट बिलोंग टू ब्लाइंड पर्सन लो वेज LDCP हु विल टाइप लेस देन 120 वर्ड फॉर इंग्लिश टाइप टेस्ट और 60 वर्ड फॉर बंगाली टाइप टेस्ट विद इन 10 मिनट कंसिडर डिस्क्वालीफाइड। कि अगर वो इस वर्ड से भी कम अगर करते हैं तो वो डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे। प्लस क्या नेचर ऑफ मिस्टेक्स जो है हमारा कि ओमिशन ऑफ वर्ड्स या फॉरेन वर्ड्स का आपको अगर इंसर्ट करते हैं तो वो एक मेजर मिस्टेक होगा, जस्ट लाइक कि फुल मिस्टेक। फुल मिस्टेक मीन्स कि 0.33 जो ये उन्होंने बताया है कि आपका इतना मल्टीप्लाई मेजर मिस्टेक से उन्हें गुना करेंगे और वो उसका एरर कैलकुलेट करेंगे। फिर क्या ओमिशन और पंक्चुएशन मार्क्स, कॉमा, डॉट वगैरह अगर है तो उस पर माइनर मिस्टेक को वो काउंट करेंगे। स्पेलिंग मिस्टेक अगर होता है जस्ट लाइक कि टाइपिंग मिस्टेक की, हमने अगर आपको दिया कि स्पेलिंग लिखना है SPELLING और आप क्या SPALLING कर दिए तो वो आपका स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, तो ये आपका मेजर मिस्टेक होगा। यानी कि ग्रामर की जो वर्ड दिए गए हैं अगर आप वो नहीं टाइप करके कुछ गलत लिख देते हैं तो वो आपका मेजर मिस्टेक में जाएगा, जस्ट लाइक फुल मिस्टेक उसको बोल सकते हैं आप। प्लस क्या है कि अगर कोई आप बिगिनिंग में और स्टार्टिंग में कोई पंक्चुएशन मार्क दे रहे हैं तो वो भी क्या एक मेजर मिस्टेक होगा, ठीक है। लेटर टाइप्ड इन अ स्मॉल लेटर इन प्लेस ऑफ कैपिटल, अगर कोई कैपिटल लेटर दिया गया जैसे शिफ्ट का यूज होता है तो अगर वहाँ पे स्मॉल हो गया तो वो क्या माइनर मिस्टेक है, जस्ट लाइक उसको हाफ मिस्टेक बोलते हैं, जैसे कि और सब टाइपिंग टेस्ट में होता है कि अगर कैपिटल की जगह स्मॉल हो गया, स्मॉल की जगह कैपिटल हो गया, वाइस वर्सा जो ये सिस्टम है उस आधार पर इसका ये क्लियर है। तो कैलकुलेशन ऑफ मार्क्स जो है कि अब जो है ना WPSC को वर्ड पर मिनट से मायने नहीं रखता है, अब उन्हें मायने रख रहा है आपके मार्क्स से। वो मार्क्स के आधार पे अब रिजल्ट बनाएंगे। तो मार्क्स कैसे कैलकुलेट होगा, तो वो बता रहे कि नंबर ऑफ टाइप वर्ड कि आप कितना वर्ड टाइप किए हैं उसमें 0.033 से मल्टीप्लाई होगा मेजर मिस्टेक का और 0.15 से मल्टीप्लाई होगा माइनर मिस्टेक का। उसके आधार पे अगर आपका नंबर क्वालिफाइंग मार्क्स जो है वो 140 आता है, ठीक है। अगर क्वालिफाइंग मार्क्स इंग्लिश में जब आप हम टाइप कर रहे हैं और हमारा अगर वैल्यू 140 आ जाता है तो हम पास कर जाएंगे, अगर उससे डाउन होता है तो हम फेल कर जाएंगे। बंगाली टाइपिंग में क्या है 70 नंबर आपको लाना है, 70 नंबर अगर आप इस फॉर्मूला के आधार पर लाएंगे तो आप पास करेंगे, अदरवाइज आप फेल कर जाएंगे। वैसे ही है ब्लाइंड पर्सन LB और LDCP कैंडिडेट है, उनको क्या 84 का नंबर्स ही लाने हैं जिस पे वो पास करेंगे इंग्लिश लैंग्वेज। अगर बंगाली लैंग्वेज में है तो उन्हें 42 लाना है। तो ये जो फार्मूला है इस फार्मूला के आधार पे ही आपका टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट बनेगा, ठीक है। इसके बाद ये कहता है कि कैंडिडेट को 2 मिनट का टाइम मिलेगा और उस 2 मिनट के दौरान वो चेक करेंगे अपने कीबोर्ड को, की ऑपरेशन को, कि आपका कोई प्रॉब्लम तो नहीं है कीबोर्ड और ये सिस्टम में। इसलिए उस 2 मिनट के दौरान आप अपने सिस्टम को जरूर चेक कर लें एक्चुअल टेस्ट के पहले। अगर कोई प्रॉब्लम होता है तो आप इन्विजिलेटर को बताएंगे, वो आपका प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपका टाइपिंग एक्चुअल शुरू होगा। एग्जामिनेशन हॉल में टाइपिंग टेस्ट का जो ड्यूरेशन है 2 मिनट प्लस 10 मिनट प्लस 10 मिनट, ओवरऑल ड्यूरेशन जो है नॉर्मल 22 मिनट का होगा, ठीक है। तो 22 मिनट के अंदर आपको टेस्ट ले लेंगे। ये कीबोर्ड का लेआउट है, टाइपिंग टेस्ट कीबोर्ड लेआउट ऑफ इंग्लिश विल बी अवेलेबल इन इंग्लिश US ओनली एंड फॉन्ट विल बी टाइम्स न्यू रोमन, कि वो जो फॉन्ट देंगे वो टाइम्स न्यू रोमन रहेगा, ठीक है। द कीबोर्ड लेआउट पर बंगाली टाइपिंग टेस्ट विल बी निर्मला UI फॉन्ट ऑन बोलोना टाइपिंग कीबोर्ड एब्रो। तो ये एब्रो उनका जो कीबोर्ड का नाम है उस पर ये टेस्ट लेंगे, ठीक है। उसके बाद है कि जो भी ब्लाइंड पर्सन रहेंगे, कैंडिडेट अदर देन ब्लाइंड पर्सन लोअर पर्सन हैव देयर टाइपिंग मैटर ऑन कंप्यूटर स्क्रीन
ठीक है, कि जो भी इनके अलावा हैं, मतलब ब्लाइंड लोअर वर्जन जो विजन वाले जो स्टूडेंट हैं उसके अलावा जो भी हैं उनका जो टाइपिंग मैटर है ऑन स्क्रीन रहेगा। ठीक है, अब ब्लाइंड वाले जो पर्सन हैं उन्हें टाइपिंग मैटर दिया जाएगा ऑन पेपर, जो आँख से नहीं देख सकते हैं ब्लाइंड पर्सन और लोअर पर्सन, ये क्लियर कर दिया है कि उन्हें टाइपिंग मैटर दिया जाएगा। बाकी सभी लोग को कंप्यूटर पर स्क्रीन पे दिया जाएगा टेस्ट। ठीक है, उसके बाद एक ऑप्शन यहाँ पे ये दे रहे हैं कि 14 नंबर के, डू नॉट यूज अ स्पेशल की और एनी की एट द टाइम ऑफ एग्जामिनेशन विच इज नॉट नेसेसरी फॉर टाइपिंग ऑफ द वर्ड्स गिवन इन द डिस्प्ले टेस्ट, कि आपको कोई भी स्पेशल की वगैरह का यूज़ नहीं करना है। ठीक है, स्पेशल की सिंबल दैट मेंशन इन द डिस्प्ले टेक्स्ट। ओके, तो यानी कि ये जो अल्ट कमांड वाला जो सिस्टम था जिसपे कि सभी स्टूडेंट सोच रहे थे कि कॉमा, डबल कॉमा, तो वो सब जो स्पेशल कैरेक्टर हैं वो सब एग्जाम में नहीं आएंगे। ठीक है, तो इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। टाइपिंग टेस्ट विल बी हेल्ड इन अनरिस्ट्रिक्टेड मोड इन अनसिस्टेड टाइपिंग। ओके, प्लस क्या है, द कैंडिडेट हैज़ टू टाइप द वर्ड बीइंग हाईलाइटेड इन द डिस्प्ले, की आपको ये सबसे बड़ा एक बेनिफिट मिल रहा है 16 नंबर की, आपको जो पैसेज मिलेगा वो हाईलाइटेड होगा। ठीक है, वहाँ पे डिस्प्ले टेक्स्ट विदाउट एनी एरर्स, कि आपको द कैंडिडेट हैज़ टाइप वर्ड बीइंग हाईलाइटेड इन द डिस्प्ले टेस्ट। ठीक है, अगर कोई एरर नहीं है, आपका वर्ड जो है आपको टाइप करना है और विदाउट एनी एरर, तो आपको वो वर्ड जो हाईलाइटेड दे रहे हैं उसको आप करके अपना कवर करेंगे। क्राइटेरिया ऑफ इवेल्यूशन विल बी नंबर ऑफ टाइप वर्ड, ये जो फॉर्मूला उन्होंने बताया था उस चीज़ को यहाँ पे यूज होगा। Therefore, candidate are advised to use backspace key and arrow key fix the incorrect word within type text, कि कैंडिडेट को ये एकदम क्लियर अलाउ कर रहे हैं कि आपका बैकस्पेस काम करेगा, एरो की भी काम करेगा, तो आपको जितना बैकस्पेस दबाना है, जितना एरो की दबाना है दबाइए, सुधारिए और अपना नंबर 140 के कवर लाने का प्रयास कीजिए। ठीक है, ये एकदम क्लियर हो गया, यहाँ पे आपको कोई भी तरह का कोई डाउट नहीं है। उसके बाद है कि डोंट प्रेस बैक स्पेस और एनी अदर की वंस द टेस्ट, कि अगर आप टेस्ट सबमिट कर लेते हैं, ठीक है, टेस्ट अगर सबमिट कर लेते हैं तो आपको बैक स्पेस और कोई भी की दबाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि टेस्ट सबमिट होने के बाद कुछ भी आपका नहीं होगा। प्लस क्या है, WPSC ने ये क्लियर कर दिया है कि वो एक लिंक देंगे 21/3/2022 को, कैंडिडेट गेट फैमिलियर विद टाइपिंग सॉफ्टवेयर एंड डिस्क्राइब्ड एबव, वो जो ये इंस्ट्रक्शन दिए हैं इसके आधार पर वो एक टेस्ट देंगे, उस टेस्ट के आधार पर आपको यहाँ पे सारा काम होगा। ठीक है, तो इस तरीके से जो इन्होंने जो टेस्ट के लिए क्राइटेरिया अपनाया है WPSC, उस आधार पे ये मैं क्लियर करना चाह रहा हूँ कि मैंने पहले भी बोला था कि RKC नवादा जो है एक साइट डेवलप कर रही है और आज का जो इंस्ट्रक्शन आया है उसके आधार पे हम लोगों ने इसको फाइनल भी कर दिया है। ठीक है, तो अभी जो मैं आपको एक दिखाने जा रहा हूँ वो मैं आपको दिखा रहा हूँ, कल के डेट में ये टेस्ट हमारे RKC के सर्वर पर आ जाएंगे जहाँ पर कि आप इसे देख सकते हैं। ठीक है, इसका प्रोसेस चल रहा है और जल्दी ही आपको ये अपडेट मिलेगा हमारे साइट पे, जहाँ पे अभी WPSC का टेस्ट चल रहा है। ओके, यहाँ पे ID पासवर्ड देंगे, ID पासवर्ड देने के बाद ये आपका लॉगिन होगा जैसे पहले कर रहे थे, टाइपिंग जस्ट लाइक हूबहू वैसे ही होगा जैसे हो रहा था। ठीक है, बस खाली अंतर क्या है कि इन्होंने जो बोला कि हाईलाइटेड वर्ड होंगे वो पहले में नहीं दे रहा था। ठीक है, यहाँ पे टाइम में आ गया, सेलेक्ट हो गया, जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे यहाँ पे इंस्ट्रक्शन आ गया कि जनरल इंस्ट्रक्शन फ्रॉम ऑल द कैंडिडेट रिगार्डिंग द कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट रिस्पेक्ट ऑफ क्लर्कशिप एग्जामिनेशन 2019 एज पर रूल, कि वो जो रूल दिए हैं उसके आधार पर ये टेस्ट यहाँ पे आ रहा है। पहले क्या हमारे टेस्ट में हाईलाइटेड वर्ड नहीं थे, जिसके चलते क्या कि क्या आप कर रहे हैं जो गलत हो रहा है वो आपको दिखता नहीं था, तो गलतियाँ ज़्यादा हो रही थी, तो उस गलतियों को कवर करने के लिए हमने यहाँ दिया। यहाँ पे 249 वर्ड भी है कि 200 वर्ड तो आपको बोल रहा है WPSC, हमने 249 वर्ड का पैसेज दिया है, तो जो भी पैसेज यहाँ पे मिलेंगे वो 200 से ज़्यादा ही मिलेंगे, तो उसके हिसाब से आपको टाइपिंग करना है। ये आपका सारा मैटर है जो आप यहाँ पे टाइप करोगे। सपोर्टेड में आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया, ये मैंने टाइप किया और देखिए वो ग्रीन कलर में गया, फिर मैं उसको टाइप किया ये हमारा रेड हो गया, तो फिर मैं क्या ऐसे बैक स्पेस लूँगा और इसे फिर से मैं सुधार दूंगा तो वो हमारा सुधर गया। तो यही है बैक स्पेस का यूज, कि बैक स्पेस दबाकर आप पूरा टेस्ट को कवर कर सकते हैं। ठीक है, आपका एरर सुधार होगा जिससे आपका एग्जाम मॉडल जो उन्होंने कहा था ये मैंने मान लिया सबमिट किया तो सबमिट करने के बाद ये हमारा मैसेज दिखा रहा है कि ये आपने टाइप करने आपको मिला था, आपने इतना ही टाइप किया, बाकी हमारा एरर में गया। ठीक है, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि जो उन्होंने फार्मूला बोला है, WPSC ने जो फार्मूला बताया है उस फार्मूला को मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ और आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये है हमारा सीओर परफॉर्मेंस में जब आप यहाँ पे आएंगे तो ये देखिए आपका पैराग्राफ है, यहाँ पे टोटल टाइप वर्ड जो उन्होंने बोला था,
अगर कोई एक्स्ट्रा वर्ड टाइप किए हैं, जो उन्होंने बोला था एडिशनल 5 का ए में कि ओमिशन और इंसर्शन ऑफ फॉरेन वर्ड्स की अगर आप कोई एक्स्ट्रा वर्ड यहाँ डालते हैं तो वो मेजर मिस्टेक में काउंट होगा, तो वो यहाँ गिन के आएगा। पर इसकी आवश्यकता होगी नहीं, क्योंकि आपको जो वर्ड हाईलाइटेड मिलेंगे तो आपको जहाँ पे भी अगर आपने कुछ एक्स्ट्रा वर्ड दिया तो उस वर्ड को आप तुरंत वहीं पे बैक स्पेस यूज करके एडिट कर लीजिए और प्रयास रहे कि कोई भी एक्स्ट्रा वर्ड नहीं आए, ठीक है। दूसरा है टोटल मेजर मिस्टेक। ये जो टोटल मेजर इरर है, जितना भी आपका इरर होगा वो आपका यहाँ आके काउंट होगा। उसके बाद है टोटल टाइप मार्क्स की आपने जितना वर्ड टाइप किया वही आपका टोटल टाइप मार्क्स में आएगा, ठीक है। उसके बाद है कि जो मेरा मेजर मिस्टेक हुआ वो मेरा यहाँ पे निगेटिव चलेगा। तो 244 को जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे 0.33 से तो वो 81 इरर होगा, क्योंकि वो क्लियर कर दिया है जो फार्मूला, वही फार्मूला मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। इस 81 को जब हम माइनस करेंगे तो हमारा देखिए यहाँ पे माइनस में आ गया, क्योंकि हमारी स्पीड ही 6 की बनी थी, मार्क्स हमारा 6 आया था, ठीक है। तो 6 आया और 81 का मेरा निगेटिव मार्क्स है तो मैं तो -75 में चला गया। तो इसके चलते ये हमारा रिजल्ट WPSC मोड ट्राई में गया, ठीक है। तो मैं अब आपको दिखाता हूँ आज का रिजल्ट जो हम लोगों ने बनाया है, और आपको ये जो पूरा रूल है मैंने ये अप्लाई किया और हमारा जो रिजल्ट है वो आपको मैं दिखा रहा हूँ। बस अभी 1 मिनट में आपको मैं यहाँ पे शो करवाता हूँ, ठीक है। वो आप देखेंगे तो आपको क्लियर पता चल जाएगा आज का रिजल्ट जो हम लोगों ने तैयार किया। आज का जो हमारा रिजल्ट है वो अभी आ रहा है यहाँ पे, अभी मैंने जस्ट दिया था। ये WPSC का 15 दिन का रिजल्ट है जो अभी जस्ट हम लोगों ने वेबसाइट पे लॉन्च किया। ये 15 दिन का है, ये आज हमारे सारे स्टूडेंट ने टेस्ट दिया। तो ये देखिए सौरभ डे है, ये पूर्वा वर्धमान के हैं, WPSC के इन्होंने टेस्ट दिया। इन्होंने 249 वर्ड टाइप किया था, ये क्या टोटल एक भी एक्स्ट्रा वर्ड नहीं दिए। इन्होंने 0 इरर किया था जिसके चलते इनका टोटल टाइप मार्क 249 आया। निगेटिव मार्क कितना, तो वो 0 है, तो उसके चलते इनको 249 नंबर्स मिले। तो 249 नंबर मिले तो ये फुल्ली पास है। तो यही एक तरीका है जिसका कि यूज करके आप टेस्ट को अपना दे सकते हैं, और RKC आपको फुल सपोर्ट करेगा कि आपका अच्छा से अच्छा रिजल्ट हो। बहुत सारे लोग हैं जो कि आज पास किए हैं ये रूल के आधार पे, क्योंकि यहाँ पे WPM कोई भी स्पीड नहीं चलेगा, वो आपका मार्क्स चलेगा। आइए जब हम नीचे आएंगे तो आपको दिखाता हूँ मैं। देखिए यहाँ सब ये मोड ट्रैवल स्टूडेंट बैठे हुए हैं कि ये उनसे कुछ गलतियाँ हो रही हैं, तो जो गलतियाँ हो रही है उसके चलते ये जो फॉल्ट है उसको वो सुधारेंगे तो उनका जाके WPSC पास में आएगा, ठीक है। तो बस ये जो था मैंने एक आपको सपोर्ट किया है, और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है, हमारा परफॉर्मेंस जो आपके परफॉर्मेंस के लिए रेडी है, और आपको अगर इसमें किसी भी तरह का कोई हेल्प चाहिए तो RKC नवादा आपके साथ है, और प्रयास कीजिए। मैं आपको पूर्ण सहयोग करूंगा कि आपका WPSC का क्लर्कशिप का टेस्ट, ये हमारा जो मेन पेज है यहाँ पे आपको WPSC का लिंक मिल रहा है। इस लिंक पे वो वाला जो सर्वर का जो मैंने टेस्ट अभी आपको दिखाया था वो यहीं पे शो करेगा, ठीक है। आपको जिनको भी ये टेस्ट देना है वो लॉगिन करेंगे और अपना टेस्ट दे सकते हैं। आपको आज रात में ये अपडेट हो जाएगा, और किसी भी तरह का हेल्प की ज़रूरत हो तो आप निसंकोच व्हाट्सएप करें, ये मेरा नंबर यहाँ दिया गया है। और बस इसी के तरीके से अपना टेस्ट दीजिए, और अपना जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है आपका उसको क्रैक कीजिए एनी हाउ, ठीक है। किसी भी तरह का कोई भी हेल्प हो जरूर मुझे संपर्क करना। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और अपने स्टूडेंट अपने भाई बंधुओं में इसको शेयर कीजिए कि उनको भी ज़्यादा से ज़्यादा इसका हेल्प हो सके, क्योंकि जो डेमो आने वाला है वो 21 को आएगा। तो डेमो के बाद आपको टाइम नहीं मिलेगा, और उस हिसाब से कोई उस ढंग से आपको परफॉर्मेंस अपना नहीं देख पाएंगे। तो अभी समय है, जितना भी टाइम है अपना प्रयास कीजिए, और इस डेमो के अपने रिजल्ट पर अपने आप को परखिए, जांचिए। बहुत बहुत धन्यवाद।